हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे एस्कोरिल डी प्लस सिरप के बारे में, जो कि एक एंटी कफ रेमेडीज़ है जो कि हमारे ड्राई कफ के लिए बहुत ही फायदेमंद साबित होते हैं। एस्कोरिल डी प्लस एक कॉम्बिनेशन मेडिसिन से बना है जो कि हमारे ड्राई कफ के लिए बहुत ही फायदेमंद है, जो कि हमारे थ्रोट इन्फेक्शंस, स्वेलिंग, इरिटेशन, वाटरी आइज, स्नीचिंग जैसे प्रॉब्लम से बहुत ही राहत दिलाते हैं। एस्कोरिल डी प्लस सिरप जो कि एक शुगर फ्री कंपोजिशन से प्रिपेयर्ड मेडिसिन है, जिससे कि डायबिटिक पेशेंट इसे आराम से ले सकते हैं और उनके शुगर लेवल में भी कोई तकलीफ नहीं आती। ये सिरप के लेने से हमारे रनी नोज, स्नीजिंग, वाटरी आइज और गले में हो रहे इन्फेक्शन से हमें बहुत ही जल्दी फ़ायदे पहुंचाते हैं और इस इन्फेक्शंस को बहुत ही जल्दी ठीक करते हैं। इस सिरप को लेने से हमारे गले के दर्द में भी आराम होता है और हमारे खांसी में भी बहुत ही जल्दी फ़ायदेमंद होता है। ये एक पॉपुलर मेडिसिन है जो कि आपको इजीली किसी भी मेडिकल शॉप में मिल जाते हैं और इसके एमआरपी की बात करें तो आप देख सकते हैं 129 रुपीज़ में आपको किसी भी मेडिकल शॉप में इजीली मिल जाते हैं, जो कि हमारे एंटी कफ के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद मेडिसिन है। स्वागत है आप सबका हमारे यूट्यूब चैनल में। मैं दिनेश अग्रवाल आज आपके सामने एक न्यू मेडिसिन के रिव्यूज़ लेके आया हूँ। आज हम जानेंगे एस्कोरिल डी प्लस सिरप के बारे में, जो कि एक एंटी कफ सिरप है। यहाँ मैं आपको बताना चाहूँगा एस्कोरिल डी प्लस सिरप के बेनिफिट्स, इसके साइड इफ़ेक्ट्स और इसके यूजेस के बारे में। उससे पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है, आप अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ताकि हम आपके लिए ऐसे ही मेडिसिन रिलेटेड वीडियोज़ लाते रहें। चलो आज हम बात करेंगे एस्कोरिल डी प्लस सिरप के बारे में। एस्कोरिल डी प्लस सिरप एक कॉम्बिनेशन मेडिसिन से बना है जो कि हमारे ड्राई कफ को ट्रीटमेंट करने के लिए बहुत ही काम आता है। एस्कोरिल डी प्लस एक शुगर फ्री कॉम्बिनेशन से प्रिपेयर्ड मेडिसिन है जो कि हमारे एलर्जिक, स्नीजिंग, रनिंग नोज, वाटरी आइज, थ्रोट इन्फेक्शन और थ्रोट इन्फेक्शंस को ठीक करने में मदद करता है। एस्कोरिल डी प्लस की मैन्युफैक्चरिंग कंपनी के बारे में बात करें तो आप देख सकते हैं ग्लेनमार्क फार्मास्यूटिकल्स कंपनी इसे मैन्युफैक्चर करके देती है। आगे हम इसके पैकेजिंग की बात करें तो आपको मैं बताना चाहूँगा एस्कोरिल डी प्लस सिरप 100 ml के पैकेजिंग में हमें अवेलेबल मिल जाते हैं। एस्कोरिल डी प्लस के 100 ml पैकेज हमें 129 रुपीज़ के पैकेजिंग में हमें किसी भी मेडिकल शॉप या फार्मेसी में इजीली मिल जाते हैं, जो कि एक रीजनेबल प्राइस में अवेलेबल आपको मिल जाते हैं। कोई भी इसे अफोर्ड कर सकते हैं। आगे आपको इसके कंपोजिशन की बारे में बात करूं तो आप देख सकते हैं खांसी के लिए, कफ के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद मेडिसिन साबित होते हैं। इस कंपोजिशन से आप बहुत ही जल्दी अपने एंटी कफ में फ़ायदे महसूस करते हैं, जो कि हमारे ड्राई कफ के लिए भी बहुत ही फ़ायदेमंद साबित होते हैं। आगे हम इसके साइड इफ़ेक्ट्स की बात करें तो आपको बताना चाहूँगा किसी भी मेडिसिन को सही और रिकमेंडेड डोज के हिसाब से ही लेना चाहिए। अगर हम किसी भी मेडिसिन को ओवरडोज लेते हैं या उसके गलत तरीके से यूज़ करते हैं तो हमें बहुत से साइड इफ़ेक्ट्स देखने को मिलते हैं। यहाँ मैं आपको इसके साइड इफ़ेक्ट्स बताना चाहूँगा। मुंह का सूख जाना, गले का सूख जाना, एलोस्पान, सर में दर्द होना, कॉन्स्टिपेशन जैसे साइड इफ़ेक्ट्स देखने को मिलते हैं। आगे आप इस मेडिसिन के साथ, इस सिरप के साथ अपने डॉक्टर से भी कंसल्ट कर सकते हैं। एस्कोरिल डी प्लस सिरप को हमें 10 ml की मात्रा में सुबह नाश्ते के बाद, दोपहर खाने के बाद और रात को डिनर के बाद 10-10 ml की मात्रा में लेना चाहिए। यहाँ मैं आपको बताना चाहूँगा एस्कोरिल डी प्लस के साथ एक 10 ml के कैप भी मौजूद हैं, जिससे कि आप मेजरमेंट करके इजीली सिरप दे सकते हैं। आगे आपको बताना चाहूँगा सही रिजल्ट्स लाने के लिए आपको सिरप लेने के बाद 30 मिनट्स तक कुछ भी खाना नहीं है, कुछ भी पीना नहीं है, जिससे आपके इन्फेक्टेड एरिया में बहुत ही जल्दी सुधार मिलेगा। आशा करता हूँ आप सभी को मेरे वीडियोस पसंद आए होंगे, तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, हमारे वीडियो को शेयर कीजिए, ताकि ऐसे ही मेडिसिन रिलेटेड वीडियोज़ आपके लिए हमेशा लाता रहूँ। मिलते हैं अगले वीडियोज़ में। थैंक यू।